बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? मैं हूं नबीला हुमा फूड सीक्रेट के साथ। व्यूअर्स, आज हमारे किचन की यूनिक रेसिपी है। आज बनेगी विंटर डॉक्टर टी, यानी टी बनेगी बहुत ही यूनिक तरीके से। और जैसा कि आजकल सर्दियां हैं और सर्दियों में आपको और सबको इन बहुत से लोगों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार हो जाता है और चेस्ट इन्फेक्शन भी हो जाता है। क्योंकि ये हम पंजाब में रहते हैं तो यहाँ पे सर्दी भी बहुत ज़्यादा है और गर्मी भी उसी हिसाब से है। तो सर्दियों में तंदुरुस्त और इन बीमारियों से बचाव के लिए ये चाय बहुत बेहतरीन इलाज है, जो कि हमारे बड़ों की आजमूदा है और उन्होंने इसे विंटर डॉक्टर टी का नाम दिया है। इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं वो देखते हैं। इसमें दालचीनी है। दालचीनी जो है नज़ला ज़ुकाम के लिए बेहतरीन है, एंटीबायोटिक है। मुलट्ठी है, ये देखें, और ये खांसी, रेशे और गले की खराश को ख़त्म करती है। और ये बड़ी इलायची है, मुंह की बदबू को भी ख़त्म करती है। सीने के इन्फेक्शन और फेफड़ों के मसाइल को ये दूर करती है। और ये चाय की ये पत्ती है और ये है चीनी है। तो व्यूअर्स, इसे इस तरह करना है आपने कि जो सर्दियों में ओवरऑल इसका जो फ़ायदा ये है कि जो सर्दियों में ठंड और बुखार हो जाता है तो ये उसको ख़त्म करती है। एक तो हम इसका जो जिन्हें ठंड लग चुकी है उसे वो जो है इसका कहवा बना के पी लें बगैर दूध के, तो उनकी वो ठंड को और जो बीमार हो चुके हैं उनको ठीक करेगी। और जो अभी यानी कि जो अभी सही हैं, तंदुरुस्त हैं, तो वो इन बीमारियों से बचाव के लिए इसे दूध के साथ बना के पी लेंगे तो ये बीमारी उनके पास आएगी ही नहीं, सर्दियों की कोई भी। तो और ये दिन में 1 से 2 टाइम ले लें और रात को सोते वक्त लाजमी पी लें, जो बीमार हैं उनके लिए। और जिन्होंने इसे यानी कि जिन पे अल्लाह की रहमत है कि वो अभी बीमार नहीं है तो वो दिन में 1 दफ़ा वैसे ही ले लें। अच्छा, तो चलो जी, बना देखते हैं किस तरह बनती है ये। इसमें सबसे पहले हमने पैन लिया, फ्लेम ज़ाहिर बात है ऑफ ऑन ही करेंगे, ऑन क्या करना है हमने, और इसे रखा ऊपर। और ये जो पानी है 1 कप डाल लेते हैं इसमें। ये 1 कप पूरा नहीं है, इसमें पकने भी है, और डाल लेते हैं। ठीक है, अब ये इसमें बॉयल आएगा तो हम इसमें चीज़ें डालेंगे। और ये जो चीज़ें हैं हमने इसे तोड़ के, थोड़ा सा तोड़ के ऐसे दादड़ जिसे कहते हैं वो करके, वो ये 3 चीज़ें जो हैं, और एक वक्त की चाय में, 1 वक्त की चाय में 1 इलायची, एक ये एक और 1 दालचीनी, इन्हें थोड़ा सा वो कर लेते हैं ग्राइंड। अच्छा जी, ये हमने वही स्टिक है मुलट्ठी, इसे हमने इस तरह थोड़ा सा ये कर लिया, कूट लिया। ये बड़ी इलायची इसे भी कूट लिया और ये दालचीनी है तो इसे ये इसमें डाल दिया, ये भी डाल दी हमने, और ये बड़ी इलायची भी डाल दी। इससे ये होता है कि इसमें से जो अर्क रह जाता है ना सालम में, वो इसमें निकल जाता है सारा। हम इसे पकाएंगे थोड़ी देर।
थोड़ी देर पकाते हैं इसे ताकि इसमें से अर्क निकले। और ये पत्ती है चाय की, ये भी डाल देते हैं और ये चीनी भी डाल देते हैं। अब इस स्टेज पे तो उनके लिए है जिन्होंने चाय वाली, ये दूध वाली चाय नहीं पसंद करते और उस टाइम भी बीमार होने के बावजूद भी वो फिर कहते हैं कि हम इस तरह लेंगे तो चलें, सही है, ठीक है, ये उनके लिए है। ये बीमार होने के बाद आप इसे दिन में 2 टाइम और रात को सोते वक्त 1 टाइम ले लें और फिर उसके बाद कुछ नहीं खाना पीना। और ये हमने इसमें डाली थी, ये भी डाली थी इसमें। और ये भी डाली थी। अच्छा जी, और जो माशाल्लाह से अभी सेहतमंद है इसे ऐसे पी लें जैसे वो चाय पीते हैं एक दफ़ा, तो ठीक रहेंगे, बीमार नहीं होंगे सर्दियों की बीमारी से। दूध डालने के बाद इसे बॉयल आ गया तो व्यूअर्स ये उन लोगों के लिए जो अभी तक सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त हैं, अगर इसे आप रूटीन में अपनी शामिल कर लें, दिन में एक टाइम इस तरह बना के चाय ले लें तो बीमारी उनके पास नहीं आएगी। तो व्यूअर्स मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की यूनिक, टेस्टी और सस्ती रेसिपी आप तक पहुंचती रहे। कहवा नहीं पीना चाहते, इस तरह पीना चाहते हैं तो वो भी इसे यूज़ कर सकते हैं। चलो जी, और जो हमने इसमें डाला है, ये मलट्ठी डाली है, दालचीनी डाली है, इलायची डाली है, इसकी खुशबू किचन में फैली हुई है, मीठी मीठी बड़ी अच्छी खुशबू फैली हुई है। ठीक है, ये देसी जो हैं ज़रा देर से फ़ायदा देती हैं मगर इनका साइड इफ़ेक्ट्स कोई नहीं होते। डॉक्टर की करेंगे तो वो फ़ायदा वो भी देगी मगर वो साथ में साइड इफ़ेक्ट्स भी छोड़ेगी। व्यूअर्स मैं उम्मीद करती हूँ मेरी ये आज की भी वीडियो रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगली रेसिपी तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।